दोस्तों, ऐसी औलाद भगवान किसी को ना दे। ये लड़की अपनी माँ को दवा खिला रही थी, तभी इसका पति दवा का पुर्जा देखकर कहता है 25,000 का दवा लाई हूँ तुम इसके लिए। तो पत्नी कहती है हाँ, माँ को टाइफाइड हो गया है, तो मेडिकल में इतना एक्सपेंस तो हो जाती है। तो पति कहता है तो मैं क्या करूँ, तुम्हारी माँ के खर्चा में क्यों उठाऊं। तो लड़की कहती है तुम ये कैसी बात कर रहे हो, ये मेरी माँ है तो आपकी भी तो माँ हुई। तो लड़का कहता है ये सब मुझे मत सिखाओ और वहाँ से चला जाता है। फिर अगले रोज जब ये खाना नहीं खा पा रही थी तो लड़का इसे जबरदस्ती खिलाने लगता है। उसके बाद ये दामाद से परेशान होकर माँ और बेटी घर छोड़कर जाने लगती है। लेकिन अब आगे जो हुआ उसे देखकर आपके भी आंखें फटी के फटी रह जाएंगी। लेकिन उससे पहले यदि आप भी हनुमान जी के सच्चे भक्त हो तो वीडियो को अभी के अभी लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में हर हर महादेव जरूर से लिख देना। फिर लड़का